है। अगर मैं वहां तक पहुंच गया तो वो कैंप लगाने के लिए बढ़िया जगह। बस यहाँ पानी थोड़ा ज्यादा गहरा है। लहरों, बारिश और तूफानों की वजह से पानी का स्तर कुछ ही घंटों में कई फुट बढ़ सकता है। इसलिए दलदल का कैंप ज्यादा से ज्यादा ऊंची जगह पर लगाना चाहिए। मुझे लगता है कि ये जगह बिल्कुल ठीक है। मैं इस प्लेटफॉर्म पर लेट सकता हूँ। यहाँ पर काफी स्पेनिश मॉस भी है। बस अगर मुझे कुछ बांधना हो तो यहाँ पर कोई बेल नहीं है। लेकिन एक चीज है जो मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। एलिगेटर की चमड़ी बहुत ही मजबूत और लचीली होती है। इसे रस्सी की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मैं इसकी खाल के टुकड़े काट पाता हूं तो ये एक बहुत ही मजबूत रस्सी जैसा बन जाएगा, जिससे मैं अपने कैंप की कोई भी चीज आसानी से बांध लूंगा। दलदली इलाकों में अंधेरा जल्दी हो जाता है, इसलिए मुझे कैंप तेजी से बनाना होगा। यहाँ जो भी चीजें मौजूद हैं उनके जरिए मैं एक मामूली सा बिस्तर बना रहा हूँ। इसलिए मैं तूफानी हवाओं में गिरे साइप्रस के पेड़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब मैं इसके ऊपर आराम से सो सकता हूँ और फिर यहाँ ये पेड़ों से लटक रही स्पेनिश मॉस बिछा लूंगा। अगर ये चीज जमीन पर उगी होती तो मुझे सावधान रहना पड़ता, क्योंकि तब इसमें चिकर कहलाने वाले कीड़े होते जो बहुत जोरों से काटते हैं। लेकिन क्योंकि ये पेड़ पर उगी है